ये कोई शो नहीं, ये आवाज़ है। एक ऐसी जगह जहाँ लोग सुने जाते हैं, जहाँ सवाल भी बोलते हैं और खामोशी भी कुछ कहती है। क्रिएटर आईवाईएस एक ऐसा मंच जहाँ आपकी सोच को काटा नहीं जाता, उसे समझा जाता है। यहाँ बहस नहीं, संवाद होते हैं। यहाँ चेहरे से पहले विचार दिखता है, क्योंकि जब भारत मुस्कुराता है तब जनता बोलती है। और अगर आपके अंदर कोई बात है जो बाहर आना चाहती है, तो क्रिएटर आईवाईएस आपकी आवाज़ का इंतज़ार कर रहा है। धन्यवाद।